कौन है? अरे कोई नहीं है, तुम्हें ज्यादा सुनाने लगो है। कोई है? कोई नहीं है, न कौआ है न बंदर है, कोई नहीं है। तेरे कान बहुत बड़े हो गए, तो बहुत ज्यादा सुनाने लगो डॉली। खाली पीली बत्ती सी दिखा रात। कोई नहीं है तो? अरे कोई नहीं है बेटा, नहीं है कोई। देखो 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 कैसी पावर दिखाए रही। कोई नहीं है, अकेले अकेले। कहते तो ऊपर मुंह कर करके हैं, जब कह रहे कोई नहीं है। नालायक लड़की। इधर आ पिटाई करे। इधर आ। अच्छा मम्मी पे यहाँ पिटाई तेरी करे। हम मना कर रहे ना, कोई नहीं है, कोई नहीं। मना कर रहे ना, मना कर रहे ना, मना।